चलिए, तो पिछले वाले लेक्चर में हमने स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेन क्या होता है, ये सब पढ़ लिया था। इस वाले लेक्चर में थोड़ा और डीप में जाते हैं और हमारे सोम की और ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आने वाला है डेट इज स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ क्या होता है? इट इज द मैक्सिमम स्ट्रेस दैट अ बॉडी कैन टेक बिफोर द फेलियर। मैक्सिमम स्ट्रेस अ बॉडी कैन withstand बिफोर फेलियर। सुनेंगे इस बात को। अगर मेरे पास यहां पर कोई एक डंडी है, ठीक है, मैं क्या कर रहा हूं, इसको इस तरीके से बैंड कर रहा हूं, तो ये डंडी क्या होगा, जैसे ही आप इसके ऊपर यहां पे इस तरीके से मूवमेंट लगाएंगे, इस तरीके से बैंड हो जाएगी। अगर थोड़ा और मूवमेंट लगाएंगे, ये कुछ इस तरीके से क्या हो जाएगी, बैंड हो जाएगी। अगर इसको छोड़ देंगे, क्या होगा, ये दोबारा ये शेप ले लेगी। फिर दोबारा इस पर लोड लगाएंगे, क्या होगा, दोबारा इस वाली शेप ये वाली आ जाएगी। और लोड लगाएंगे, फिर ये वाली आ जाएगी। अगर इसके ऊपर और लोड लगाते हैं तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, ये कुछ इस तरीके से और बैंड हो जाएगी। अब अगर मैं और लोड लगाता हूं तो भैया ये दो पार्ट में यहां पे टूट जाएगी। तो क्या हो रहा है, जब आपने यहां पे इस तरीके से मूवमेंट लगाया तो यहां पे क्या था, कम मूवमेंट था। थोड़ा और मूवमेंट लगाया तो ये और ज्यादा बैंड होगी, थोड़ा और मूवमेंट लगाया ये कुछ और ज्यादा बैंड होगी। अब अगर मैं हल्का सा भी और यहां पे मूवमेंट लगा रहा हूं तो ये क्या हो जा रही है, ब्रेक हो जा रही है। तो यहां पे आप देख सकते हैं, इट इज अ मैक्सिमम स्ट्रेस दैट अ बॉडी कैन विदस्टैंड बिफोर द फेलियर। कि इस वाली स्टेज में जब बस वो फेलियर होने ही वाला है, बिफोर द फेलियर, वो वहां पे कितना स्ट्रेस क्या हो रहा है, उसके अंदर जनरेट हो रहा है, उसको हम क्या बोल रहे हैं, इट इज द स्ट्रेंथ ऑफ द बॉडी। सो मैक्सिमम स्ट्रेंथ दैट अ बॉडी कैन टेक बिफोर द फेलियर, वो क्या है, इट इज द स्ट्रेंथ ऑफ द बॉडी। नेक्स्ट यहां पे डिफाइन, ये तो मैंने आपको बेंडिंग में समझा है। इस तरीके से क्या होगा, अगर मैं आपको इस तरीके से एक्सियल में समझाता हूं कि मेरे पास मान लीजिए यहां पे रबर बैंड है, अगर मैं इसको यहां पे खींच रहा हूं, ये कुछ इस तरीके से शेप ले लेगा। अगर मैं इस पे और ज्यादा लोड लगाता हूं, मान लीजिए यहां पे 10 का लोड लगाया, अगर मैं यहां पे 20 का लोड लगाता हूं, ये कुछ और बड़ा हो जाएगा। अगर मैं इसको और खींचता हूं तो क्या हो जाएगा, ये इस तरीके से टूट जाएगा। तो मेरे ख्याल समझ आ गया होगा। तो या इस वाली कंडीशन पे जहां पे आपका मैक्सिमम यहां पे क्या हो रहा है, एलोंगेशन यहां पे हो रहा है बिफोर द फेलियर, ठीक है ना, उस पोजीशन पे क्या मैं बात कर रहा हूं, यहां पे जो स्ट्रेस डेवलप होगा वो कितना होगा, तो इट्स द मैक्सिमम स्ट्रेस दैट अ बॉडी कैन विदस्टैंड बिफोर द फेलियर। उसको हम क्या बोलते हैं, इट इज द स्ट्रेंथ ऑफ द बॉडी। तो मेरे ख्याल से ये चीज समझ आ गई होगी। नेक्स्ट जो यहां पे आने वाला है, दैट इज द स्टिफनेस। स्टिफनेस क्या होता है? इट्स द रेजिस्टेंस ऑफ अ बॉडी अगेंस्ट द डिफॉर्मेशन। रेजिस्टेंस ऑफ द बॉडी अगेंस्ट डिफॉर्मेशन। सुनेंगे इस बात को। यहां पे ये सोच लीजिए, मेरे पास यहां पे एक रबर बैंड ही है, ठीक है, सिंपल सा रबर बैंड है। इसको यहां पे एलोंगेट करने के लिए कितना लोड लगाना पड़ेगा, इसको इस वाली से इस वाली पोजीशन में लाने के लिए बहुत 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 कम यहां पे फोर्स लगाना पड़ेगा, ठीक है। बहुत कम फोर्स पे ये क्या हो जाएगी, एलोंगेट हो जाएगी। लेकिन अगर मान लीजिए मेरे पास यहां पे स्टील का एक बार है जिसका साइज सेम है एज दैट ऑफ दिस रबर बैंड, ठीक है। अगर मेरे को इसकी शेप चेंज करनी है, इसको यहां पे एलोंगेट करना है, तो यहां पे करना पड़ेगा, मुझे बहुत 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 ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा इसके कंपैरिजन में। तो यहां पे आप देख सकते हैं, मैं ये क्या कर रहा है, ज्यादा रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है अगेंस्ट द डिफॉर्मेशन। तो मैं क्या बोलूंगा, इसकी स्टिफनेस क्या है, ज्यादा है, ठीक है। रेजिस्टेंस ऑफ अ बॉडी अगेंस्ट डिफॉर्मेशन, उसको क्या बोलते हैं हम, यहां पे स्टिफनेस बोलते हैं। ठीक है। तो आपकी यहां पे जो मेनली डिजाइन होता है सोम में, द प्राइमरी डिजाइन प्रॉपर्टी जो होती हैं वो कौन सी होती है, आपकी स्ट्रेंथ एंड स्टिफनेस। यहां पे एक पॉइंट लिख रहा हूं, द प्राइमरी डिजाइन प्रॉपर्टी यहां पे पूरा लिख लेना, इज स्ट्रेंथ एंड स्टिफनेस। मेरे ख्याल से आपको समझ
आ गया होगा। यहां पे अब एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज आने वाली है, वो है assumptions इन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। जो भी हम यहां पे सॉल्व करने वाले न्यूमेरिकल्स वगैरह सोम के, उसमें उसके लिए हम यहां पे कुछ assumption मान चलते हैं। अगर आप इंटरव्यू की तैयारी करेंगे, कभी अगर मान लीजिए कोई एग्जाम क्वालिफाई होता है आपका, उसमें इंटरव्यू आता है, तो उसमें एजम्पशंस पूछे जाने के बहुत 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 ज्यादा चांसेस होते हैं। तो एजम्पशंस इन द डिजाइन ऑफ स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, यहां पे जो भी हम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है उसमें जो एजम्पशन माने जाते हैं उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो नंबर फर्स्ट पे यहां पे आता है मटेरियल इज सॉलिड एंड कॉन्टिन्यूअस। मटेरियल इज सॉलिड एंड कंटिन्यूअस। मटेरियल क्या है? सॉलिड है और कॉन्टिन्यूअस। इसका मतलब क्या है कि उसके अंदर कोई भी क्रैक्स नहीं है और ना ही उसके अंदर कोई भी वॉइड्स हैं। मतलब क्या है? बॉडी सॉलिड, कंप्लीट सॉलिड है, ठीक है, एंड कॉन्टिन्यूअस। तो यहां पे कोई भी क्रैक नहीं है, कोई भी वॉइड्स इसके अंदर नहीं है। नेक्स्ट जो यहां पे assumption आता है, दैट इज मटेरियल इज होमोजीनियस एंड आइसोट्रोपिक। मटेरियल is homogeneous and isotropic। होमोजीनियस और आइसोट्रोपिक का यहां पे क्या मतलब है, जरा इस बात को समझेंगे। यहां पे देखिए, मेरे पास यहां पे एक बार है, ठीक है, और एक बार यहां पे मैं कंट्रोल सी कंट्रोल भी करके बना देता हूं। इसको मैंने उठा के यहां पे लगा दिया ताकि दोनों को मैं ढंग से समझा सकूं। देखेंगे इस बात को, यहां पे मेरे पास दो बार हैं, ठीक है। इस बार में क्या है, मैं डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट को चूज कर रहा हूं। एक पॉइंट मान लीजिए ये है, एक पॉइंट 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 कहीं यहां पर है, ठीक है। मैं ये कह रहा हूं, जो भी प्रॉपर्टीज आपको इस डायरेक्शन में मिल रही हैं, मान लीजिए जो यहां पे मैं बात कर रहा हूं इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की, इसकी बात कर रहा हूं, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की बात कर रहा हूं, ठीक है। यहां पे आप इलेक्ट्रिसिटी इस डायरेक्शन में पास करा सकते हैं, या फिर इस डायरेक्शन में पास करा सकते हैं, या फिर इस डायरेक्शन में किसी भी डायरेक्शन में पास करा सकते हैं, ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूं, जो यहां पे प्रॉपर्टी, यहां पे अगर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की बात कर रहा हूं, उसकी यहां पे बात समझ लीजिए। तो जो प्रॉपर्टी आपको इस डायरेक्शन में मिल रही है इस वाले पॉइंट पे, अगर वही प्रॉपर्टी आपको इस डायरेक्शन में इस वाले पॉइंट पे मिले, तो यहां पे क्या होगा, मेरा यहां पे मटेरियल होमोजेनियस कहलाएगा। क्या मतलब है कि मैं कोई भी यहां पे आपका पॉइंट पकड़ लूं, ठीक है, तो जो भी प्रॉपर्टी यहां पे, अगर प्रॉपर्टी आपकी x है तो यहां पर भी x होनी चाहिए, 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 यहां पे भी x होनी चाहिए, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, मटेरियल मेरा होमोजेनियस है। अगर कोई भी मेरी यहां पे मटेरियल है, अगर डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स पे किसी भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आपकी सेम प्रॉपर्टीज आती हैं, तो उसको हम बोलते हैं मटेरियल इज होमोजेनियस। अगर मैं यहां पे कह रहा हूं, अगर इस वाले डायरेक्शन में आपकी प्रॉपर्टी y है, तो इस वाले पॉइंट पे भी इस वाले डायरेक्शन में यहां पे प्रॉपर्टी y होनी चाहिए, इस वाले पॉइंट पे भी इस डायरेक्शन प्रॉपर्टी y होनी चाहिए, इस वाले पॉइंट पे भी क्या होनी चाहिए, प्रॉपर्टी y, इस पे भी प्रॉपर्टी y, इस पे भी प्रॉपर्टी y होनी चाहिए, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स पे डिफरेंट पॉइंट्स पे आपको क्या मिल रही है, सेम प्रॉपर्टी मिल रही है इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन। एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में क्या हो रही है, आपको सेम प्रॉपर्टी मिल रही है। हां, मैं यहां पे आपको दिख रहा होगा, मेरे को भी दिख रहा है कि अगर मैं इसी पॉइंट की बात कर रहा हूं, तो अगर यहां पे y है तो जरूरी नहीं है कि यहां पर भी y हो सकता है कि ये x है तो ये आपका y हो सकता है, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मैं डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट की बात कर रहा हूं, मैं इस वाले पॉइंट और इस वाले पॉइंट को बात कर रहा हूं, तो अगर मेरा इस वाले डायरेक्शन में x है, तो भैया इस वाले डायरेक्शन में यहां पर भी x होना चाहिए। अगर इस वाले डायरेक्शन में यहां पे y है, तो इस वाले डायरेक्शन में यहां पे क्या होना चाहिए, y होना चाहिए, तभी मेरा मटेरियल क्या कहलाएगा, होमोजीनियस कहलाएगा। तो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स पे सेम की प्रॉपर्टी मिल रही है इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन, तो उसको क्या बोलते हैं, मेरा मटेरियल हो जाएगा ये
होमोजीनियस। समझ आ गई बात? चलिए यहां पे नेक्स्ट यहां पे लिखा है आइसोट्रोपिक। आइसोट्रोपिक का मतलब क्या है उसको मैं बताऊं। आइसोट्रोपिक देखेंगे, आइसोट्रोपिक मेरा वो मटेरियल होता है कि अगर मेरे पास यहां पर एक पॉइंट है, अगर इसी पॉइंट पे अलग अलग डायरेक्शन में आपकी सेम प्रॉपर्टी मिल रही है तो वो मटेरियल क्या कहलाएगा? आइसोट्रोपिक कहलाएगा। इसका मतलब क्या है? मान लीजिए आपका मैंने ये पॉइंट कंसीडर कर लिया, अगर इस डायरेक्शन में मेरे को एक्स प्रॉपर्टी मिल रही है तो इस वाली डायरेक्शन में मेरे को एक्स मिलेगी, मुझे इस वाली डायरेक्शन में भी एक्स मिलेगी, इस वाली डायरेक्शन में मेरे को एक्स मिलेगी, इस वाली डायरेक्शन में मेरे को एक्स मिलेगी। कोई भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर हर डायरेक्शन में आपको सेम प्रॉपर्टी मिलती है तो यहां पे मटेरियल क्या कहलाएगा? आइसोट्रोपिक। यहां पे लिख दे रहा हूं, एट अ पर्टिकुलर पॉइंट सेम प्रॉपर्टी इन एवरी डायरेक्शन। किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आपकी सेम प्रॉपर्टी मिल रही है एट अ पर्टिकुलर पॉइंट, ठीक है? सेम किसी भी डायरेक्शन में आपको सेम प्रॉपर्टी मिल रही है। हां हो सकता है कि अगर मेरा ये वाला पॉइंट लूं तो इस पे आपका इधर वाई है तो इधर भी वाई होगा, इधर भी वाई होगा, इधर भी वाई होगा, इधर भी वाई होगा। जरूरी नहीं है कि ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट दोनों में क्या हो? एक्स एक्स ही हो। लेकिन ये बात तो जरूरी है कि अगर ये मटेरियल मेरा आइसोट्रोपिक है तो कोई भी एक पॉइंट पकड़ लो, ठीक है? चाहे ये वाला पॉइंट पकड़ो, चाहे ये वाला पॉइंट पकड़ो, ठीक है? चाहे ये वाला पॉइंट पकड़ो, चाहे ये वाला पॉइंट पकड़ो, कोई भी पॉइंट पकड़ लो, लेकिन उस वाले पॉइंट पे हर एक डायरेक्शन में सेम प्रॉपर्टी होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल, मैं अगर ये वाला पॉइंट पकड़ रहा हूं तो यहां पे आपको देख सकते हैं हर एक डायरेक्शन में क्या हो रही है? आपको y ही मिल रहा है। अगर मैं ये वाला पॉइंट पकड़ रहा हूं तो हर एक डायरेक्शन में क्या मिल रहा है? मेरे को x ही मिल रहा है। तो ये मेरा मटेरियल क्या हो गया? आइसोट्रोपिक हो गया। होमोजीनियस में क्या कर रहा था? मैं डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पकड़, एक पॉइंट ये पकड़ रहा था, एक पॉइंट ये पकड़ रहा था, और यहां पे देख रहा था कि इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन मेरी प्रॉपर्टी सेम हो। मतलब क्या है? ये x तो ये x, ये y तो ये y। लेकिन यहां पे आइसोट्रोपिक में क्या है? मैं कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट ही पकड़ रहा हूं, मुझे मतलब नहीं है इस वाले पॉइंट से, मुझे सिर्फ और सिर्फ मतलब है इस वाले पॉइंट से। मैं कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट पकड़ रहा हूं और उसकी डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में अगर सेम प्रॉपर्टी आ रही है तो उसको क्या बोलूंगा? मैं आइसोट्रोपिक बोलूंगा। समझ आ गई बात? अब अगर मेरा मीडियम जो है वो आपका होमोजीनियस और आइसोट्रोपिक दोनों है, अरे भैया ये क्या हो गया? ये यूज करना था मेरे को। अगर मेरा मीडियम क्या है? होमोजीनियस और आइसोट्रोपिक दोनों है, इसका मतलब क्या है? उसमें दोनों की प्रॉपर्टीज होंगी। होमोजीनियस, पहले आइसोट्रोपिक देख लेते हैं। आइसोट्रोपिक क्या है? अगर ये मेरा पॉइंट है, इस वाले डायरेक्शन में अगर x है तो इस वाले डायरेक्शन में क्या होगा? x होगा। इस वाले डायरेक्शन में क्या होगा? x होगा। इस वाले डायरेक्शन में क्या होगा? x होगा। ये तो हो गया आइसोट्रोपिक की प्रॉपर्टी। होमोजेनियस प्रॉपर्टी में क्या होगा? ये एक पॉइंट हो गया और एक ये वाला पॉइंट हो गया। अगर इस वाले डायरेक्शन में x है तो इस वाले डायरेक्शन में क्या होगा? x होगा। इस वाले डायरेक्शन में क्या होगा? x होगा। इस वाले डायरेक्शन में क्या होगा? x होगा। बिकॉज ये वाले डायरेक्शन और ये वाले डायरेक्शन पे सेम प्रॉपर्टी आनी चाहिए, अलग अलग पॉइंट पे सेम डायरेक्शन में सेम प्रॉपर्टी आनी चाहिए। तो अगर ये वाली कंडीशन डेवलप हो रही है आपकी तो ये मेरा मटेरियल क्या हुआ? दिस इज माय मटेरियल इज होमोजीनियस एंड आइसोट्रोपिक। मेरे ख्याल से आपको समझ आ गया होगा कि होमोजीनियस आइसोट्रोपिक यहां पे क्या होता है। नेक्स्ट यहां पे एक टर्म डिफाइन होने वाला है, एन आइसोट्रोपिक। आइसोट्रोपिक, एन आइसोट्रोपिक का मतलब क्या है? जो मेरा मटेरियल आइसोट्रोपिक ना हो उसको क्या बोलेंगे हम? एन आइसोट्रोपिक। क्लियर है? मेरे ख्याल से तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। बहुत ही प्यार से मैंने आपको यहां पे पूरा कंसेप्ट समझा दिया है। यहां पे एक और मटेरियल होता है जिसको हम बोलते हैं ऑर्थोट्रोपिक। यहां पे मटेरियल की बात छिड़ी है तो मैं पूरा समझा ही दे रहा हूं आपको। ऑर्थोट्रोपिक, ऑर्थोट्रोपिक का मतलब क्या है? मान लीजिए मेरे पास यहां पे कोई भी एक मटेरियल है, ठीक है? इसमें किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे यहां पे जो मेरे परपेंडिकुलर डायरेक्शंस हैं, अगर मेरे को किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे मेरे को डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज मिल रही हैं इन द परपेंडिकुलर डायरेक्शन। फॉर एग्जांपल, ये मेरी एक्स एक्सिस है, इसमें जो प्रॉपर्टी मिल रही है मुझे एक्स मिल रही है, यहां पे वाई मिल रही है, यहां पे जेड मिल रही है।
तो आप यहां पे देख सकते हैं ये क्या है, तीनों आपकी एक्सिस क्या है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। तो अगर थ्री परपेंडिकुलर डायरेक्शंस में अगर आपको डिफरेंट प्रॉपर्टीज मिलती हैं तो उस मटेरियल क्या बोलते हैं, हम ऑर्थोट्रोपिक मटेरियल बोलते हैं। यहां पे लिख दे रहा हूं, डिफरेंट प्रॉपर्टीज इन थ्री परपेंडिकुलर डायरेक्शंस। किसी भी तीन परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अगर आपको डिफरेंट प्रॉपर्टीज मिलती हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, ऑर्थोट्रोपिक बोलेंगे। चलिए, तो फर्स्ट एजम्पशन आपको समझ आ गया। फर्स्ट एजम्पशन क्या था कि उसमें कोई भी क्रैक्स वगैरह, वॉइड्स वगैरह नहीं होनी चाहिए। सेकंड एजम्पशन क्या है, मीडियम जो है वो आपका होमोजेनियस आइसोट्रोपिक है। थर्ड यहां पे जो आने वाला है दैट इज सेल्फ वेट इज इग्नोर्ड, सेल्फ वेट इज इग्नोर्ड। आप तब तक वहां पे कंसीडर नहीं करेंगे जब तक क्वेश्चन में लिखा ना हो कि भैया सेल्फ वेट भी कंसीडर करना है। ठीक है, ऐसा इसलिए करते हैं ताकि या मेरी जो कैलकुलेशन हो वो थोड़ी ज्यादा आसान हो जाए। फॉर एग्जांपल यहां पे एक बार है जो ऊपर से अटका हुआ है, ठीक है, यहां पे लटका हुआ बार है। अगर मैं यहां पे इसको इस तरह से खींच रहा हूं, मान लीजिए पी लोड से, आपसे पूछा गया है कि इस वाले पॉइंट पे आपके स्ट्रेस कितने डेवलप होंगे, तो आप कहेंगे स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन एरिया, तो पी अपॉन एरिया मेरा यहां पे स्ट्रेस होगा। ठीक है, लेकिन आप यहां पे देख सकते हैं कि ये अगर यहां पे सेल्फ वेट भी कंसीडर करता तो भैया ये वाला जो मटेरियल है ये भी क्या होता, इसका वेट होता, वो भी कहां होता, नीचे की तरफ होता। तो ऑब्वियस सी बात है मेरे स्ट्रेस क्या हो जाता, डिफरेंट हो जाता। तो सेल्फ वेट क्या करते हैं, यहां पे हम इग्नोर करके चलते हैं। जब तक क्वेश्चन में ना लिखा हो तब तक इसको कंसीडर नहीं करना। नेक्स्ट यहां पे टर्म आने वाला है सुपरपोजिशन थ्योरम इज एप्लीकेबल। सुपर पोजिशन थ्योरम इज अप्लाइड। सुपरपोजिशन थ्योरम क्या होती है, यहां पे अप्लाइड होती है मेरे सोम में। इस बात को समझेंगे सुपरपोजिशन थ्योरम क्या होती है, क्योंकि कई बार इससे क्वेश्चन बन जाता है। यहां पे लिख रहा हूं, डेफिनेशन लिख रहा हूं, ठीक है। फॉर अ लीनियरली इलास्टिक मेंबर, LENEARLY, linearly elastic member, the load effects caused by two or more loadings are the sum of the load effects taking individually, taking separately। इसका मतलब क्या है आपको मैं समझाता हूं, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। इसको देखेंगे, मैं ये कह रहा हूं, मान लीजिए मेरे पास यहां पर एक बीम है, ठीक है, सिंपली सपोर्टेड बीम है। यहां पे आपकी डिफरेंट लोडिंग लगी है, एक लोडिंग यहां पे लगी हुई है, एक लोडिंग कुछ इस तरीके से लगी हुई है। आपसे पूछा गया है बिकॉज ऑफ दिस लोडिंग यहां पे इस वाले पॉइंट सी पे कितना डिफ्लेक्शन आएगा, वो आपको पूछा गया है। तो यहां पे क्या करेंगे, हम सुपरपोजिशन थ्योरम अप्लाई करेंगे। क्या होगा, तो यहां पे जो डिफ्लेक्शन आ रहा है एट सी पॉइंट, वो आ रहा है बिकॉज ऑफ दिस लोड एज वेल एज दिस लोड। तो हम क्या करते हैं, हम सी पॉइंट पे डिफ्लेक्शन निकालते हैं बिकॉज ऑफ इंडिविजुअल लोड्स। मान लीजिए मेरे पास ये बीम थी, ठीक है, इसके ऊपर यहां पे क्या है, लोडिंग लगा हुआ है, ये मेरा सी पॉइंट है। तो इस वाली लोडिंग की वजह से सी वाले पॉइंट पे जो आपका डिफ्लेक्शन आ रहा है, जो मेरी बीम इस तरीके से बैंड होगी, तो यहां पे कोई ना कोई डिफ्लेक्शन आएगा। तो मान लीजिए ये जो डिफ्लेक्शन आ रहा है वो क्या है, आपका Δ1 यहां पे डिफ्लेक्शन आ रहा है, ठीक है। और खाली ये जो मेरे पास ऊपर वाली लोडिंग है, पॉइंट लोड है, पॉइंट लोड की वजह से क्या कर रहा है,
पॉइंट लोड की, अगर पॉइंट लोड है तो ऑब्वियस सी बात है उसकी वजह से भी क्या होगा, मेरी बीम कुछ इस तरीके से क्या होगी, बैंड होगी। ऑब्वियस सी बात है। तो ऑब्वियस सी बात है यहां पे क्या होगा, आपका डिफ्लेक्शन आएगा, डेट इज डेल्टा टू। मान लीजिए यहां पे कितना आ रहा है डिफ्लेक्शन, डेल्टा टू। तो यहां पे जो डेल्टा वन प्लस डेल्टा टू होगा, इट विल बी इक्वल टू डेल्टा, एंड दिस डेल्टा इज इक्वल टू द एक्चुअल डिफ्लेक्शन बिकॉज ऑफ द कंबाइंड लोडिंग। तो अगर ये दोनों लोड एक्ट इकट्ठे कर रहे हैं तो उस समय जो यहां पे डिफ्लेक्शन आ रहा है, इट विल बी इक्वल टू सम ऑफ द डिफ्लेक्शन दैट इज देयर बिकॉज ऑफ द इंडिविजुअल लोडिंग। तो डेल्टा वन प्लस डेल्टा टू किसके बराबर हो जाएगा, मेरे डेल्टा के बराबर हो जाएगा। ठीक है। उसी तरीके से यहां पे मान लो मेरे पास एक बार है, इस बार पे क्या हो रहा है, आपका यहां पे एक फोर्स लगा हुआ है 10 न्यूटन का और एक फोर्स लगा हुआ है 20 न्यूटन का। ठीक है। तो ये दोनों मिलके यहां पे जो इफेक्ट दे रहे होंगे एलोंगेशन में, वही इफेक्ट आएगा अगर मैं इस बार पे क्या कर दूं, इकट्ठे 30 न्यूटन का यहां पे लोड लगा दूं, सेम इफेक्ट यहां पे आएगा। तो मेरे ख्याल से आपको सुपरपोजिशन थ्योरम समझ आ गई होगी कि आपके कंबाइंड लोडिंग की वजह से जो इफेक्ट आ रहे हैं वो आपकी अगर मैं लोडिंग सेपरेटली भी होगी, अगर मैं उनको ऐड कर दूंगा तो सेम इफेक्ट वहां पे मेरे को मिलेगा। ठीक है। अब यहां पे जो सुपरपोजिशन थ्योरम है उसकी यहां पे कुछ लिमिटेशंस हैं, वो लिमिटेशन से कई बार आपका क्वेश्चन बन जाता है। सुपरपोजिशन थ्योरम तो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन लिमिटेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखेंगे इस बात को, यहां पे लिख रहा हूं लिमिटेशंस इन सुपरपोजिशन थ्योरम। सुपरपोजिशन थ्योरम, देखिए तो यहां पे फर्स्ट क्या है, जो मेरे डिफॉर्मेशंस हैं, जो चलो ऐसे लिख देते हैं। फर्स्ट मेरा जो एजम्पशन है दैट इज लीनियर इलास्टिक मटेरियल ओनली। यहां पे जो मेरा मटेरियल है वो क्या है आपका, ये एजम्पशन होता है उनके लिए वैलिड होता है जो मेरे मटेरियल क्या हो, लीनियर इलास्टिक हो। इसका मतलब क्या है कि मेरा हुक्स लॉ ओबे हो रहा है। मैं बताता हूं हुक्स लॉ क्या होता है, टेंशन लेने वाली बात नहीं है, सुनेंगे इस बात को। तो मेरे पास यहां पे स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व था, क्या हो रहा है, कौन सा था, हाँ ये रहा, ठीक। तो मेरे पास यहां पे स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व था। ठीक है। यहां पे जो आपका स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व आएगा वो कुछ इस तरीके से आएगा। तो ये क्या है, लीनियर इलास्टिक। ठीक है ना। तो ये आपका लीनियर इलास्टिक है, ये कर्व है। तो ये आपका जो यहां पे स्लोप होगी इसको हम बोलते हैं मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो अगर ये लीनियर इलास्टिक है तो यहां पे हम देख सकते हैं स्ट्रेस जो होगा इट विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन। जितने ज्यादा स्ट्रेन होगा उतनी ज्यादा क्या होगा, मेरा स्ट्रेस बॉडी के अंदर डेवलप होगा। तो इसको हम बोलते हैं हुक्स लॉ। तो ये जो सुपरपोजिशन थ्योरम है वो तभी तक वैलिड होती है व्हेन योर मटेरियल इज लीनियर इलास्टिक मटेरियल। ठीक है। नेक्स्ट यहां पे जो आने वाला है वो है कि सुपरपोजिशन थ्योरम तभी वैलिड होगी व्हेन योर डिफॉर्मेशंस आर वेरी स्मॉल। डिफॉर्मेशन ड्यू टू लोड must be very small, must be very small। जो आपकी डिफॉर्मेशन चाहिए वो क्या होनी चाहिए, बहुत ज्यादा छोटी होनी चाहिए, तभी ये चीज वैलिड होगा। समझ आ गई बात। चलिए नेक्स्ट यहां पे एक चीज लिखने वाला हूं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो ये है टू अप्लाई सुपरपोजिशन ऑल द लोड्स मस्ट बी लीनियर फंक्शन ऑफ द करस्पॉन्डिंग डिस्प्लेसमेंट। यहां पे लिख रहा हूं to apply superposition all the loads must be क्या, must be linear function of corresponding
डिस्प्लेसमेंट। सुनेंगे इस बात को। फॉर एग्जाम्पल यहां पे इसका मतलब क्या है, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, अगर मेरे पास यहां पे बार है, इसके ऊपर यहां पे मैं लोड लगा रहा हूं, पी लोड लगा रहा हूं, तो यहां पे चेंज इन लेंथ जो आता है वो आता है पी एल ओवर ए। ये वाला फॉर्मूला पढ़ा होगा। ये फॉर्मूला कहां से आया मुझे मतलब नहीं है, वो मैं आपको समझाऊंगा कि यहां पे अगर लोड लगा रहा हूं तो ये जो लेंथ एलोंगेट हो रही है, तो ये अगर लेंथ एल है, ये आपकी एल प्लस डेल्टा एल है, तो डेल्टा एल जो होगा वो कितना होगा, पी एल ओवर ए होगा। तो मेरा जो यहां पे डिफॉर्मेशन है वो क्या है, इट इज वेरिंग विद द पावर ऑफ 1। जो मेरा यहां पे लोड है उसकी पावर 1 होगी, तभी यहां पे सुपरपोजिशन थ्योरम वैलिड होगी। अगर यहां पे कोई भी यहां पे कोई भी फंक्शन है, स्ट्रेस फंक्शन हो गया या फिर कोई भी आपका कोई और फंक्शन हो गया, मान लीजिए मैंने डेल्टा लिखा, अगर वो यहां पे पी स्क्वायर एल ओवर ए होता, तो भैया ये वाला फॉर्मूला सुपरपोजिशन में वैलिड नहीं होता, सुपरपोजिशन थ्योरम इसके लिए वैलिड नहीं होती। ठीक है, सुपरपोजिशन थ्योरम तब तक वैलिड होगी जब तक क्या है, जो मेरा लोड है उसकी पावर क्या हो, 1 हो। तो यहां पे देख सकते हैं, टू अप्लाई सुपरपोजिशन ऑल द लोड्स मस्ट बी लीनियर, लीनियर मतलब 1 पावर, लीनियर फंक्शन ऑफ करस्पॉन्डिंग डिस्प्लेसमेंट। तो यह चीज आपको समझ आ गई होगी। इसका मैं आपको एग्जांपल भी दे देता हूं। आपको एक चीज समझ आ गई, डेल्टा क्या है, पीएल ओवर ए है। ठीक है, तो अगर यहां पे अलग अलग लोड लगे होंगे तो वहां पे मेरे जो डिफॉर्मेशन आ रही है डेल्टा, वो मेरी सम हो जाएगी उन अलग अलग लोड के करस्पॉन्डिंग के सम के बराबर। लेकिन अगर यहां पे मैं स्ट्रेन एनर्जी की बात करता हूं तो भैया स्ट्रेन एनर्जी में यह चीज वैलिड नहीं होती है, यह चीज आपको याद रखनी है। यह चीज मैं आपको समझा भी देता हूं, जरा देखेंगे इस बात को। यहां पे मेरे पास एक बार था, ठीक है, इस पे यहां पे क्या है, 30 किलो न्यूटन का लोड लगा हुआ है, इसका एरिया ए है, इसकी लेंथ एल है, ठीक है, और इसका यहां पे मॉडुलस प्लास्टिक कितना है, ई है। तो यहां पे जो डेल्टा होगा वो क्या आएगा मेरा, 30 इंटू एल ओवर ए, यही होगा ना, हाँ या ना। ठीक है, मैं कह रहा हूं मान लीजिए यही मेरा बार था, इसके ऊपर पहले मैंने 10 का लोड लगाया, फिर मैंने इसके ऊपर यहां पे 20 का लोड लगा दिया। ठीक है, तो यहां पे जो मेरी डिफॉर्मेशन आएगी 10 की लोड की वजह से कितनी आएगी, माने डेल्टा 1 कितना होगा, दिस विल बी 10 इंटू एल ओवर ए। सेम बार था, सेम लेंथ है, सेम एरिया है, सेम ई है, सेम बार यहां पे है, सेम एरिया है, सेम ई है, और सेम लेंथ यहां पर एल। तो यहां पे डेल्टा 2 कितना हो जाए, दिस विल बी 20 इंटू एल ओवर ए ई के बराबर यहां पे हो जाएगा। तो यहां पे क्या मैं लिख सकता हूं, डेल्टा इज इक्वल टू डेल्टा 1 प्लस डेल्टा 2। हां, मैं बहुत आसानी से लिख सकता हूं, बिकॉज यहां पे 10 इंटू एल ओवर ए ई प्लस 20 इंटू एल ओवर ए जो होगा, अगर मैं यहां पे इन दोनों को ऐड करता हूं तो यहां पे क्या बन जाता है, 30 इंटू एल ओवर ए के बराबर यहां पे हो जाता है। तो यहां पे आप देख सकते हैं कि जो मेरा डेल्टा है वो भी मेरा 30 एल ओवर ए है, और यहां पे जो मेरा डेल्टा 1 प्लस डेल्टा 2 आ रहा है वो भी मेरा 30 एल ओवर ए के बराबर ही आ रहा है। तो यहां पे क्या हो रहा है, सुपरपोजिशन थ्योरम क्या हो जा रही है, वैलिड हो जा रही है, बिकॉज जो मेरा यहां पे सम है डिफॉर्मेशन का, बिकॉज ऑफ द इंडिविजुअल लोडिंग, इट इज इक्वल टू द, यहां पे किसके बराबर है, जो मेरी डिफॉर्मेशन आ रही है बिकॉज ऑफ द कंबाइंड लोडिंग, ठीक है ना, उसके यहां पे सम के बराबर यहां पे वैलिड हो रहा है। नेक्स्ट देखेंगे यहां पे जो मेरी स्ट्रेन एनर्जी का यहां पे फॉर्मूला आना है, क्या होता है क्या नहीं होता, अभी आपको मैं नहीं समझा रहा हूं, वो जब मैं आगे पढ़ाऊंगा उसमें एक एक चीज आपको समझाऊंगा। ठीक है, बस यहां पे ये देख लीजिए, स्ट्रेन एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है मेरा पी स्क्वायर एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए, यहां पे फॉर्मूला होता है मेरी स्ट्रेन एनर्जी का। ठीक है, सेम क्वेश्चन है कि मेरे पास यहां पे एक बार है, इसमें क्या किया मैंने, यहां पे 30 किलो न्यूटन का यहां पे लोड लगा दिया। तो इस 30 किलो न्यूटन की वजह से जो स्ट्रेन एनर्जी यहां पे स्टोर होगी वो कितनी होगी, 30 का स्क्वायर इंटू एल अपॉन ट्वाइस ऑफ ए। अगर मैं यहां पे इसी बार पे
इसी बार पे अगर मैं पहले 10 का लोड लगाता, फिर 20 का लोड लगाता, तो उस समय जो स्ट्रेन एनर्जी स्टोर होती, U1 कितनी होती, डेट विल बी इक्वल टू 10 का स्क्वायर इंटू एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए, और U2 जो होती वो क्या होती मेरी 20 का स्क्वायर इंटू एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए यहां पे होती। अगर मैं दोनों को यहां पे सम कर रहा हूं U1 प्लस U2, वो क्या होता 10 का स्क्वायर इंटू एल अपॉन ट्वाइस ऑफ ए प्लस 20 का स्क्वायर इंटू एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए यहां पे होता। तो यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे सम होके ये देखिए ये आ रहा है 100 और यहां पे आपका आ रहा है 400 इंटू एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए होता। तो यहां पे जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है आपकी 500 एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए आ रही है। लेकिन यहां पे जो आपके पास u की वैल्यू आएगी, यहां पे आपके पास आ रही है 900 इंटू एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए यहां पे आ रही है। तो यहां पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो यहां पे U1 और U2 है इट इज नॉट इक्वल टू U। तो यहां पे U1 प्लस U2 जो है इट इज नॉट इक्वल टू U, बिकॉज यहां पे जो U1 है, जो भी मेरी स्ट्रेन एनर्जी है, वो वेरी करता है लोड के स्क्वायर की तरफ करस्पॉन्डिंग। यहां पे लीनियर वेरिएशन नहीं है, यहां पे स्क्वायर लग गया है, तो ऑब्वियस सी बात है सुपरपोजिशन थ्योरम इसके लिए वैलिड नहीं होगी। यहीं से एक क्वेश्चन बनता है कि मान लीजिए यहां पे मेरे पास एक बार है, थोड़ा सा इसको नीचे कर देता हूं, यहां पे मेरे पास एक बार है, देखेंगे इस बात को, जो यहां से किसी दीवार से अटैच हुआ है, इसकी लेंथ जो है वो आपकी L है। मैं क्या कर रहा हूं, इस पे P1 लोड लगा रहा हूं, इसका एरिया A है, इसका E आपको E दे रखा, ठीक है। यहां पर सेम बार पे मैंने क्या किया, P2 लोड लगाया, इसकी लेंथ जो है आपकी L है, यहां पे एरिया A है, यहां पे E, यहां पे मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है। सेम बार पे मैंने क्या किया, अब जो लोड लगा दिया वो मैंने P1 प्लस P2 लगा दिया है, यहां पे एरिया A है, E आपका यहां पे है, अगेन लेंथ आपकी L है। तो यहां पे अगर मेरी जो स्ट्रेन एनर्जी स्टोर हो रही है वो U1 हो रही है, यहां पे स्ट्रेन एनर्जी मेरी U2 स्टोर हो रही है, यहां पे स्ट्रेन एनर्जी मेरी U3 स्टोर हो रही है, तो भैया यहां पे रिलेशन बताओ कि बिटवीन U1 प्लस U2 एंड U3 के बीच में रिलेशन क्या होगा। क्या मेरा U1 प्लस U2 U3 के बराबर होगा? क्या मेरा U1 प्लस U2 U3 से ज्यादा होगा? क्या मेरा U1 प्लस U2 U3 के बराबर लेस होगा, या फिर नन ऑफ द अबव? ठीक है, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन यहां पे वैलिड होगा? तो यहां पे देख सकते हैं, तो मेरा यहां पे जो U1 होने वाला है, कहां गया मार्कर, ये रहा। तो मेरा जो यहां पे U1 होने वाला है उसका फॉर्मूला क्या है, डेट इज इक्वल टू P1 स्क्वायर इंटू L ओवर ट्वाइस ऑफ ए। U2 जो होने वाला है उसका फॉर्मूला है P2 स्क्वायर इंटू एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए। जो मेरा यहां पे U3 होने वाला है वो होने वाला है P1 प्लस P2 का स्क्वायर इंटू एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए। तो अगर मैं यहां पे इसको एक्सपेंड करता हूं तो यहां पे क्या आ जाएगा, P1 स्क्वायर प्लस P2 स्क्वायर प्लस ट्वाइस ऑफ P1 P2 इंटू एल ओवर ट्वाइस ऑफ ए। तो यहां पे आप देख सकते हैं कि आपका जो U3 है इट इज मोर देन द समेशन ऑफ U1 प्लस U2। U3 क्या हो जाएगा, इट विल बी मोर देन समेशन ऑफ U1 प्लस U2 के यहां पे समेशन से ज्यादा होगा। आप डायरेक्टली यहां पे देख सकते हैं, बिकॉज ऑफ दिस ट्वाइस ऑफ P1 इंटू P2 के। तो ये वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। ये क्वेश्चन आपके यहां पे हो सकता है। सुपरपोजिशन थ्योरम, एक और यहां पे पॉइंट लिख रहा हूं कि इट इज वैलिड ओनली अप टू प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट। प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट, डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है, क्या होता है अभी समझा देता हूं। देखिए जो मेरा स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व था, ठीक है,
जब तक उस कर्व, देखिए आपका जो माइल्ड स्टील का स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व आता है, आपको याद होगा कुछ इस तरीके का आता है, ठीक है, कुछ इस तरीके का आता है। तो एक पॉइंट ऐसा होता है जहां तक क्या होता है, मेरा जो स्ट्रेस होता है इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेन। तो जो मेरा यहां पे पॉइंट होता है उसी तक के लिए क्या होता है, मेरा यहां पे सुपरपोजिशन थ्योरम अप्लाइड होता है। अगर मैं इस वाले रेंज की बात करता हूं, मान लीजिए इस वाले पॉइंट की बात कर रहा हूं, तो यहां पे मेरी सुपरपोजिशन थ्योरम अप्लाइड नहीं होती है। इट इज ओनली अप्लाइड अप टू द प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट तक यहां पे अप्लाइड होती है। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट यहां पे यह चीज याद रखनी है कि आपका ये जो थ्योरम है इट इज नॉट अप्लाइड इन केस ऑफ डीप बीम्स। इसकी लिमिटेशन क्या है कि ये डीप बीम्स जो होंगी उसमें अप्लाई नहीं हो सकता, बिकॉज उसमें सेकेंडरी स्ट्रेसेस आ जाते हैं, बिकॉज ऑफ द शेयर इफेक्ट की वजह से सेकेंडरी स्ट्रेसेस आ जाते हैं। दिमाग मत लगाइए, सब कुछ बताऊंगा आपको, बस यहां पे जो चीज मैं बताते जा रहा हूं उस चीज को नोट करते जाइए। नेक्स्ट जो है, अगर यहां पे मेरे लॉन्ग कॉलम हुआ, लॉन्ग कॉलम हुआ, तो लॉन्ग कॉलम में क्या होगा कि मेरे पास ये कॉलम है, ये कॉलम है, इसके ऊपर अगर मैं यहां पे लोड लगा रहा हूं तो ये इस तरीके से क्या हो जाता है, बकल हो जाता है, ठीक है, बैंड हो जाता है। तो यहां पे बैंड होने की वजह से ये अपनी सर्टेन स्ट्रेंथ तक नहीं पहुंच पाता है, देयरफॉर उसके लिए भी क्या होगा, ये चीज अप्लाइड नहीं होता ही। नेक्स्ट, अगर मेरा सपोर्ट जो है वो सिंक कर रहा है तब भी क्या होगा, सुपरपोजिशन थ्योरम अप्लाइड यहां पे नहीं होती। सिंकिंग ऑफ सपोर्ट, फॉर एग्जाम्पल यहां पे मेरे पास क्या थी, इस तरीके सिंपली सपोर्टेड बीम थी। मान लीजिए जो ये वाला सपोर्ट है ये नीचे सिंक कर गया, अब ये बीम कुछ इस तरीके की हो गई है, ठीक है। तो ये वाला सपोर्ट यहां से लेके यहां तक चले गया है, तो भैया इस वाले केस में भी क्या होगा, आपका यहां पे सुपरपोजिशन थ्योरम वैलिड नहीं होगा। इस चीज को आपको याद रखना है। नेक्स्ट, ये तब भी वैलिड नहीं होगा व्हेन देयर इज योर नॉन सर्कुलर मेंबर सब्जेक्टेड टू टॉर्जन। अगर मेरे पास यहां पे नॉन सर्कुलर मेंबर है, नॉन सर्कुलर मेंबर है, उस पे टॉर्जन लग रहा है। टॉर्जन क्या होता है, जरा देखेंगे इस बात को। मेरे पास यहां पे एक बार है, इसको मैं यहां पे क्या कर रहा हूं, रोटेट कराने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, इस तरीके से बैंड नहीं कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं इसको रोटेट कराने की कोशिश कर रहा हूं ऐसे। तो ये क्या कर रहा है, टॉर्जन लग रहा है। तो अगर यहां पे आपका नॉन सर्कुलर बार होता, फॉर एग्जांपल इस तरीके से एक स्क्वायर बार होता, इसमें यहां पे क्या होता, टॉर्जन लग रहा होता, तो वो क्या कर रहा होता है, यहां पे उसके लिए भी सुपरपोजिशन थ्योरम वैलिड नहीं होती है। इस चीज को आपको याद रखना है। तो मेरे ख्याल से सुपरपोजिशन थ्योरम आपको समझ आ गई होगी, कहां पे वैलिड होता है, कहां पे वैलिड नहीं होता है। और आपको पता चलेगा स्ट्रेन एनर्जी तो वैलिड होगा ही नहीं, बिकॉज वहां पे जो पावर होती है कितनी होती है, इट इज स्क्वायर। चलिए, तो मेरे ख्याल से पूरा का पूरा कंसेप्ट आपको समझ आ गया है, ठीक है। नेक्स्ट यहां पे एक चीज आने वाली है, डेट इज सेंट वेनेंट थ्योरम। सेंट वेनेंट्स प्रिंसिपल। सेंट वेनेंट प्रिंसिपल क्या कहता है, मान लीजिए मेरे पास एक बार है इस तरीके से, ठीक है, यहां पे इसके ऊपर मैंने लोड लगा रखा है, मुझे कोई भी यहां पे एक पोजीशन है दैट इज एट अ डिस्टेंस ऑफ a/4। इस समय इस वाले लेवल पे मुझे क्या निकालना है, स्ट्रेस को निकालना है। ये चीज मुझसे पूछी गई है। तो सेंट वेनेंट कहता है कि भैया ये वाली डिस्टेंस जो अभी a/4 है, ये जितनी ज्यादा यहां पे बढ़ती जाएगी उतना ही कम क्या होगा, यहां पे आपका स्ट्रेस होते जाएगा, और तब तक स्ट्रेस यहां पे कम हो जाए जब तक क्या हो जाए, यूनिफॉर्म ना हो जाए, ठीक है। तो यहां पे क्या होगा, अगर ये वाली डिस्टेंस आपकी a/4 की जगह 4a हो जाए, यहां से लेके 4a हो जाए, तो यहां पे स्ट्रेस क्या होंगे, डिफरेंट तरीके से वेरी करेंगे। देखेंगे इस बात को। अगर यहां पे ये डिस्टेंस बहुत कम है तो यहां पे जो स्ट्रेस वेरी करता है कुछ इस तरीके से वेरी कर रहा होता है, ठीक है। एग्जैक्ट इसके अंडर क्या होगा, बहुत ज्यादा स्ट्रेस आ रहा होगा। लेकिन अगर ये डिस्टेंस काफी ज्यादा बढ़ा दे रहा हूं तो यहां पे क्या होगा, अब जो स्ट्रेस वेरी कर रहा होगा इस तरीके से वेरी कर रहा होगा, बिल्कुल यूनिफॉर्मली स्ट्रेस का वेरिएशन आ रहा होगा यहां पे,
ठीक है ना, समझ आ गई बात। तो मेरे ख्याल से इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए इसमें ज़्यादा डीप में नहीं पढ़ना, एसएसजी वालों दिमाग तो बिल्कुल मत लगाना। गेट वालों सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे एक थ्योरम आपको मैं बता दे रहा हूँ, लेकिन इससे क्वेश्चन नहीं बनने वाला। ये थ्योरम आपको इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज हम जब भी मैं लोड लगाऊंगा, मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे कोई एक बार है, इस पे जो लोड लगा रहा हूं तो उसमें मैं ये वाला केस नहीं लेता हूं। मैं कौन सा ले रहा हूं, ये वाला केस लेता हूं। मैं मान के चलता हूं कि एक सर्टेन डिस्टेंस तक क्या हो रहा है, यहां पे मेरा यूनिफॉर्म हो जाए। ये जो भी मेरा लोड लग रहा है क्या कर रहा है, यूनिफॉर्म प्रेशर एक्ट कर रहा है यहां पे। समझ आ गई बात, ये मैं मान के चलता हूं, ये अजम्पशन आने वाला आगे, इसलिए मैं आपको पहले ये थ्योरम बता दी। लेकिन इस थ्योरम से कुछ भी क्वेश्चन नहीं आने वाला, तो दिमाग लगाने की जरूरत भी नहीं है। तो इस वाले लेक्चर में यहीं तक रखते हैं, नेक्स्ट वाले लेक्चर में मिलेंगे, उसमें हम थोड़ा और डीप में जाके पढ़ेंगे कि यहाँ पे आपका स्ट्रेसेस कितने टाइप के होते हैं, स्ट्रेन आपके कितने टाइप के होते हैं, वो सब चीजें हमें नेक्स्ट वाले लेक्चर में पढ़ना है। ठीक है, तो नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। पढ़ते रहिए, कोई भी दिक्कत हो तो आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप जिंदाबाद है ही।